चल रहा है काम। फिर भी एक्सपेक्टेड मंथ लगभग जुलाई में एक्सपेक्टेड मुझे बता सकते हैं। ये जो टाइपिंग वाला मामला है सर 30 और 35, क्या ये रियल में यही होगा कि कुछ डिफरेंस होगा इससे? तो रियल और वर्चुअल क्या होता है? जैसे कि जो नोटिस आया है 30 और 35 का नोटिस स्पीड किस लिए गया है? वर्चुअल के लिए। तो सर जैसे कि नोटिफिकेशन में इतना दिनों से मेंशन नहीं था, अचानक से इतना हेवी स्पीड, समझ रहे हैं, बहुत परेशानी होता है सर। तो परेशानी होने के लिए तो कौन कोई कह रहा है कि परेशानी मोल लीजिए, छोड़ दीजिए टाइपिंग। नहीं तो टाइपिंग तो कर ही रहे, अपनी तरफ से कोशिश तो छोड़ेंगे नहीं। अच्छा सर एक बात और पूछना था, एक्यूरेसी के बारे में यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है क्या? 100% एक्यूरेसी रहेगी। अच्छा तो मतलब मेंशन नहीं किया तो 100% एक्यूरेसी रहेगा? तो ऐसे थोड़ा होता है सर, तब तो कोई क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। है तो आप ही परीक्षा ले लीजिए जैसे होता है। आप परीक्षा नहीं ना ले सकते हैं? आप परीक्षार्थी हैं कि परीक्षा लेने वाले हैं? नहीं सर हम लोग परीक्षार्थी, इसलिए तो हम लोग ज्यादा परेशानी है क्योंकि परेशान है जो नियम है सबके लिए। अच्छा एक बात और पूछना था सर, जो हिंदी और सर एक मिनट सर प्लीज सर, हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग जो लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या दोनों परीक्षा देना होगा, किसी एक में पास होने पर नौकरी मिल सकती है लिपिक वाला पद पर? बता सकता है सर थोड़ा बहुत भी जानकारी होगा आपके पास? नहीं मेरे पास कोई, जो आपके पास जानकारी रहता है वही मेरे पास। नहीं सर हम लोग तो कुछ भी नहीं है, हम लोग तो जीरो है आपके सामने। आप तो जीरो से कैसे? हम लोग भी जीरो है, आयोग के नौकर है ना, आयोग जो करेगा करे। सर तो लेकिन जो भी हो सर, अब जल्दी थोड़ा प्रोसेस बढ़वाइए सर, आप ही तो कुछ कर सकते हैं, आप पर बहुत भरोसा है सर। चलिए सर ठीक है सर, आपका समय लिया, ठीक। हाँ हेलो प्रणाम सर जी। सर बोल रहे हैं कि ये हम लोग का बीएसएससी इंटर लेवल का जो है शॉर्टलिस्ट कब तक आएगा सर टाइपिंग का?